हेलो डियर ऑल सब्सक्राइबर्स एंड द ऑल चैनल विजिटर्स, वेलकम बैक टू सिविल स्ट्रक्चर टेक गुरुजी यूट्यूब चैनल। इसमें देखते हैं बीएससी सेंसेक्स चार्ट में अगर 23 जून से लेकर के और कल 5 अक्टूबर 23 तक देखे। नाउ ऑल्सो लुक एट द मार्केट फॉर एनएससी वन ईयर चार्ट। व्हेन यू वांट टू टेक अ लुक एट द मार्केट्स, व्हाट यू रियली नीड टू अंडरस्टैंड इज दैट द मार्केट इज करंटली नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ ट्रिगर्स दैट आर इमर्जिंग। So at the current juncture, there are no triggers that are emerging, and that is causing lot of problems as far as the overall sentiment is concerned. So when you're taking a look at the current market scenario, the current market scenario is one day bearish, and then maybe you see an extension, and then again you see a reversal. So all these things are clearly indicating that the market is trying to make a comeback. Now, when I move on to the daily chart, right? When I move on to the daily chart, I can see here that on the daily chart, the trends appear to be not in a very good state of affairs. It has made a, it has come near the lows, right? September lows, it's completely retraced, right? You can see here that the end. Entire move seen in September was retraced. So now this 19,300 significance. Okay, it has a very strong significance as we are now moving into the next week, right? So now as we have finished this expiry, we are seeing that on the expiry day, Nifty expiry day, we are seeing a strong pump up to the upside. So now when you take a look at that, and when you try to understand how to take make some sense out of the market, and also try and find out how to get some ideas for participating, so that's going to be one of the key points of discussions today. And as we can see here that the market has not shown much of a indication that yes, it is going to be moving steadfastly to the upside. What is happening now is that the market is trying to make a case out of the whole thing. So now if I take a look at the momentum, I can see here that I am having a RSI 40 bounce. So RSI 40 bounce is an indication that yes, the market will once again try to revive from lower levels. So that is what we are going to see. Now in comparison, let's take a look at Bank Nifty. Okay, let's take a look at Bank Nifty. And one of the large reasons have been that the option positions were getting into the oversold, and that is what has triggered this riser. If you see here again, around 44,000 appears to be a very good area for us to look at the level. So important support levels that are emerging is around 44,000 in Bank Nifty and 19,300 in Nifty. So these are two levels that we'll be tracking in the coming sessions. I'm sure that the markets are not going to go up in a So hurry. You have seen the NSE, BSE and Bank Nifty graphs, और जो उन्हें observation किया उस आधार पे the market is moving very slowly till the political agenda is confirmed, क्योंकि election आने वाले हैं तो उस समय तक बहुत जल्दीबाजी में नहीं है मार्केट की वो अपने ऑल टाइम हाई को टच करे। तो सो इन्वेस्टर को जब अपने शेयर्स परचेज करने हैं तो आप देख के चले कि बहुत हाई पी रेशियो वाले शेयर्स, बहुत एक्सपेंसिव शेयर्स को परचेज अपने पोर्टफोलियो में नहीं करे। और जो मार्केट क्रेश करे, जो मार्केट जब 1000 पॉइंट 500 पॉइंट अगर नीचे रहे, तो आप जो अपने स्टॉक वॉच में रखे हुए हैं उस शेयर में आप इंटर करें। यदि अच्छा प्रॉफिट किसी में आ रही है तो अपने टारगेट बनाए और उसमें आप सेल ऑफ करके पैसे को रखें, ताकि फिर मार्केट कहीं नीचे आए तो आप उसमें परचेज करें। क्योंकि मार्केट में जब भी एंट्री होती है, लोग समझते हैं कि ये रातों दिन में चौगुना हो जाएगी, पचगुना हो जाएगी, ऐसे नहीं है। मार्केट एक सट्टा बाज़ार है, सट्टा बाज़ार में काफ़ी लोग ट्रेडिंग करते हैं, बिना शेयर के सेल परचेज करते हैं जो गवर्नमेंट ने ऑथराइज़ किया हुआ है। तो उसमें कई लोग उसमें बहुत बुरा तरह से फंसते हैं। यदि आप अच्छे ट्रेडिंग में, बिल्कुल डे ट्रेडिंग में बिल्कुल सलाह नहीं है, बिल्कुल फ्यूचर ऑप्शंस में बिल्कुल सलाह नहीं है, क्योंकि इसमें काफ़ी अभी सर्वे में आई थी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की कि 90% आदमी इसमें लॉस होते हैं, लॉस में जाते हैं। तो उसमें आप एज इन्वेस्टर काम करें
कोई भी इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए रखे, ब्लू चिप कंपनी में रखे, पेनी स्टॉक को बिल्कुल टच न करे, क्योंकि पेनी स्टॉक एक रुपये से दो रुपये आने में उसे कई बरस लग जाएंगे, प्लस आपका जीरो भी हो सकता है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप खुद आजमाइश करके देख ले। अगर अच्छे स्टॉक थोड़ा कॉस्टली लगता है आप जब खरीदते हैं तो, बट उसमें वो जल्दी आपको रिकवर करती है, आपका रिटर्न कम से कम 14% पर एनम तो देना ही देना है उसको। तो आप अच्छे स्टॉक्स में टाइमिंग देख करके करें, ऑल टाइम हाई में परचेज नहीं करें, थोड़ा सा आराम से काम करें, थोड़ा सा कूल होकर काम करें, क्योंकि एग्रेसिव होने से आपके सारे पैसे मार्केट में जो है लॉस हो सकती है। तो इसीलिए हमारे जो इमोशंस होते हैं, हमारे जो वाइफ होते हैं, हमारे जो बच्चे होते हैं, वो स्टॉक मार्केट से घबराते हैं, क्योंकि स्टॉक में जाने पर क्या होता है, आदमी का आदत खराब हो सकती है, जो सट्टेबाजी में लग जाते हैं। अब ब्रोकर भी कहते हैं कि बहुत कम ब्रोकर्स पर वो अपने उल्टा पलटा समझा करके लोगों को इसमें इंटर कराते हैं। जब एक बार इंटर हो गई, थोड़ी सी लाभ हो गई, तो लालच बढ़ते जाता है, तो उस तिनगुना चरगुना के चक्कर में कभी नहीं पड़े। अगर ऐसा होता तो जो बाकी दुकानदार है, जो इंडस्ट्री है, सब बंद करके सब लोग शेयर मार्केट में ही आ जाते। तो पैसे कमाना है बहुत ही कठिन काम है शेयर मार्केट में, यदि आप पैसेंस रखते हैं। तो पैसेंस यदि आप किसी के पास है, तो अगर स्टॉक नीचे भी आ रही तो घबराए नहीं, पहले है आप अच्छे स्टॉक्स को चुने। और मेरे बाकी जो शेयर्स है, शेयर जो हमने एनालिसिस है, उसको भी देखते रहे, ताकि आइडिया बनते रहे। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम आवे। और यदि इस चैनल में आप नए हैं तो अपने लाइक से कमेंट जरूर डाल दें, यदि कुछ रह गया है तो कमेंट में मुझे बताएं। उससे ही मुझे आइडिया लगेगा कि लोगों को मेरी वीडियो समझ में आ रही है कि नहीं, या कुछ अच्छा लग रहा है कि नहीं, ताकि हम चैनल को और अच्छा इम्प्रूव कर सके। आई एम इंजीनियर हडी, थैंक यू।